ये तोते का बच्चा ट्रेन की पटरी पर एक आम का पेड़ लगाता है और फिर उसे हर दिन बहुत सारा पानी भी देता है। अब तोते का बच्चा और पेड़ दोनों बड़े हो जाते हैं और पेड़ में आम लगने लगते हैं। तोता हर रोज उन फलों को खाता और पेड़ के साथ रहने लगता। अचानक एक दिन उसी पटरी पर ट्रेन आ जाती है और तोता ट्रेन को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन पेड़ से टकरा जाती है और पेड़ को तोड़कर चली जाती है। लेकिन अगले दिन टूटे हुए पेड़ से एक नया पौधा निकलता है, मगर तोता बहुत उदास था क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।